बारे में क्या कहना चाहेंगे, सर के बारे में क्या? बस मैं विशाल और हरीफ को मुबारकबाद देना चाहूंगा कि उन्होंने ये जो ऑर्गेनाइज किया है PIA फिनैश इमेज अवार्ड, बहुत अच्छी बात है। ये अच्छा तो कार्य कर रहे हैं, बिकॉज यू नो दिस काइंड ऑफ थिंग्स इवेंट्स मस्ट बी हैपनिंग एंड इट्स अ इमेज अवार्ड। दे हैव इनवाइटेड मी एंड दे आर ऑनरिंग मी, आई एम ऑनर्ड, ऑल द बेस्ट टू देम। विशाल इज अ वेरी गुड डिजाइनर, दैट्स व्हाट आई लाइक टू से। शो 2021 शुरू हो गया, क्या रेजोल्यूशन बनाया नए साल के लिए? वर्क वर्क एंड वर्क। एक साल जो हमारा पेंडेमिक में गया है, we must forget 2020 and 2021, we must work more hard and the lost time which we have lost, try to work more hard and give some amazing stuff to the industry. सर आपके बेटे ने भी डेब्यू कर दिया है, आप देखिए उनके शो, सर क्या कहना चाहेंगे, क्या टिप्स दी आपके बेटे को? I just told Siddhant that there is no shortcut to hard work, he must work hard. And hard work will always pay. So, any plans to come together? Yeah, very soon. Very soon, we will do that. We have made a film called Sanghar the Massacre, which I have produced, which Siddhant has written. He has directed the film, and in that film, I have acted in it. It's a short film. It's a 50-minute film. So, Siddhant has he two of us are acting in the film. So, God willing, within a month's time, the post production is on. And we will be releasing Sanghar the Massacre very soon. It's a film which my banner has produced, and it's on basically on the Sadhu lynching, what had happened in Palghar. They're inspired by that incident, and we have made the film. It's against the Gau Hatya, but the Sadhu ki nirmam hatya hui hai, unke khilaf humne ye film banayi hai. So, umeed hai logon ko pasand aayegi. People will love the film. Awesome industry. God has been kind. I would say that. Yes, and what do you say, what would you like to say? The third edition going on with Panache. I would just like to congratulate Vishal for his endeavor. Thank you, sir. And the way he's done it up, he's a very upcoming stylist, designer. God bless him in his endeavor. Keep working hard, and as I've said, there's no shortcut to hard work, and you will always succeed. Thank you. I'll push my all the limits. You must do that. So sir, one more last thing before you go, I would like to ask, like the first time there, he's also doing Queen's League and facilitating all the beautiful girls, ladies who have done well in their pageants in different ways, So what would you like to say on that? It's a very nice thing, because see what happens is, very fact giving, opportunity to younger talent, and it's a very nice, very encouraging thing. So it's a reassurance for young talent, because we are there, we have done something and we received an award, so they, that would drive them to work more hard. Absolutely, yeah, thank you so very much for coming with us. Thank you, Vishal. मेरी बहुत बड़ी बंपर धमाका है, और ये अवार्ड के थ्रू हमारी बिगनिंग हुई है, अब देखते हैं आगे। मेरा सॉन्ग तो हिट हो ही रहा है, बट मेरा जो वेब सीरीज से मैं फेमस हुई हूँ, दैट्स कॉल्ड नेम इज चरण सुख जाने अनजाने में, यस, थोड़ी बोल्ड है बट आई डोंट माइंड। ये एमएक्स चैनल पर है एंड उल्लू ऐप पर, तो बस उसी के लिए मैं ज्यादा बोल रहा हूँ। हाँ, मैं अभी मेरा न्यू ईयर का रेजोल्यूशन ये है कि मैं फोर लैंग्वेजेस मुझे बाय हार्ट करनी है, सीखनी है। फर्स्ट संस्कृत, हिंदी, शुद्ध हिंदी एंड पारसी एंड उर्दू। इसके पीछे का रीजन ये है कि एक आर्टिस्ट को मेरे हिसाब से उसका जो बॉडी लैंग्वेज होता है उसके हिसाब से जबान पर भी वो लैंग्वेजेस आनी चाहिए जो उन्होंने कभी कभी किताबों में पढ़ी, इसीलिए। थैंक यू, इट फील्स गुड एंड आई होप इट्स ऑल अबाउट हम लोग लेते रहे एंड ऑल द बेस्ट टू यू एंड योर एंटायर टीम एंड थैंक यू फॉर हैविंग अस। वन मोर क्वेश्चन, सिंस योर न्यू म्यूजिक वीडियो एल्बम हैज कम अप एंड इज डूइंग वेरी वेल, बहुत ही अच्छा लग रहा है, एंड व्हाट इज इट, योर फर्स्ट एल्बम राइट? दैट्स योर फर्स्ट? नो, इट्स नॉट माय फर्स्ट एल्बम, आई हैव डन लाइक आई हैव डन फाइव एल्बम्स बट 15 इयर्स अगो।
बहुत टाइम बाद मैंने फिर से शुरू की है और अब कुछ कर भी रहा हूँ और आगे. सो या दिस इज द फर्स्ट वन एंड बहुत ज्यादा प्यार इसको मिला है. इट्स ऑलरेडी क्रॉस्ड अबाउट 175 मिलियन इन 2 मंथ्स व्हिच इज really good. So you're looking forward to doing more albums? So I am already doing more albums. Fantastic. So why don't you do with Nisha as well? So actually हमने पिछले साल एक वीडियो की थी but वो रिलीज ही नहीं हुई. So this year crossing fingers together. Yeah hopefully we yes we should be doing it. Yeah. And you know what, I just want to tell you, like, both of you, we keep seeing both of you on Instagram doing all the lovely stuff, you know, with all the pranks and tantrums. We love that. Thank you. I can only tell you and wish you both that have a great life ahead together, and please come together in some albums that we would love to see together. Sure. Thank you. आपको जो award मिला है किस देखिए मेरा को अभी पहले मैं स्पोर्ट्स करता था और अभी भी करता हूं और मैं एशियन मेडलिस्ट हूं. काफ़ी अवार्ड मैंने मेरे को मिले हैं पहले, इसी को लेके अभी मेरे को अवार्ड मिला. और खुशखबरी की बात यह है कि अभी मेरे को एक मेरी हिंदी बॉलीवुड सॉन्ग है वो लॉन्च होने वाला है और मेरे को मूवी में भी एक इंस्पेक्टर का रोल कर रहा हूँ. और आने वाले टाइम में आप लोगों की दुआ रही तो काफ़ी अच्छे से अच्छा करने की कोशिश करूँगा. बस यही चाहता हूँ कि पहले खेल के माध्यम से देश की सेवा की है और अभी इसके जरिए फिल्म इंडस्ट्री मॉडलिंग के जरिए मैं आप लोगों का अच्छे से अच्छे वेलकम करूं और आपको दिल खुश करता रहूं, यही मेरी इच्छा है. थैंक यू वीके विशाल कपूर एंड इस्माइल दरबार सर, आपने एक्चुअली मेरी लाइफ बना दी आज. एब्सोल्युटली एन ऑनर, एब्सोल्युटली एन ऑनर. थैंक यू सो मच, दिस इज एक्सट्रीमली स्पेशल. बहुत बहुत उनको जन्मदिन मुबारक हो. एंड उनके जो न्यूज़पेपर है उनकी तो हर कोई तारीफ करता है, बहुत अच्छे से आर्टिकल्स आते हैं, तो मेरे दिल से दुआ है कि वो आगे और भी कामयाब रहे. एंड आज मैं अपनी अवार्ड के लिए बात करना चाहूँगी कि मुझे बेस्ट बॉलीवुड एस्ट्रोलॉजर का अवार्ड मिला है. एंड मैं टैरो न्यूमरोलॉजी एंड रेकी हीलिंग्स करती हूँ, तो इस बहाने से मैं ये भी कहना चाहूँगी कि जो विशाल कपूर के जो इवेंट्स होते हैं वो लाजवाब होते हैं. एंड ही इज़ अ वेरी डियर फ्रेंड ऑफ माइंड, ही इज़ अ ग्रेट सेलिब्रिटी फैशन डिज़ाइनर. उसकी काम की तो मैं हमेशा तारीफ करती रहती हूँ. एंड अबाउट, अगर मैं कहना चाहूँगी कि ये साल 2021 सब मुझसे पूछ रहे हैं कि प्रिडिक्शंस क्या है ये साल की एस्ट्रोलॉजी की, तो मैं ये कह रही हूँ कि ये साल से सब चीज़ें अच्छी होने वाली है. अप्रैल ऑनवर्ड से काफ़ी कुछ सुधार आने वाला है एंड नवंबर 2021 से सारी चीज़ें वापस से नॉर्मल हो जाएगी. फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू टू द एलमाइटी एंड माय ऑल वेल विशर्स एंड ऑफ कोर्स द ब्यूटीफुल पीपल हु ऑल आर हियर. योर प्रेजेंस इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर मी. So I will just say few words. That's many, many, many thanks and special, special, special thanks to my very dear friend Vishal Kapoor BK, who's the director of Panache Image Awards. I'm really feeling very overwhelmed. Thank you for the award. Thank you so much. Actually, it was a very, very fabulous moment for me. And there was one video of mine Shona Shona and it got 44 million views. So I'm very humbled and I'm very thankful. Thank you so much and thank you for following and supporting. Thank you.